दोस्तों, स्वागत है आपका न्यूज वर्ल्ड के चैनल में। दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। हम आपके लिए रोजाना नई और रोचक खबरें लाते रहते हैं। किसी भी खबर को सबसे पहले पाने के लिए हमें फॉलो करें और पसंद आने पर लाइक तथा शेयर करें। बिना समय गवाए चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, दुनिया में कभी कभी ऐसी घटनाएं हो जाती हैं जिनके ऊपर विश्वास करना भी मुश्किल होता है। कोई भूत प्रेत के ऊपर विश्वास करता है तो कोई नहीं करता, लेकिन सच्चाई तो आज भी कोई नहीं जान पाया कि आखिर भूत होते भी है या नहीं। आज हम आपको ऐसी घटना के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे पढ़कर आप खुद सोच में पड़ जाएंगे। यमन में एक ऐसी ही घटना घटी जिसे देख कर वहाँ के लोग हैरान रह गए। घटना यमन के धफा गांव की है। यहाँ के लोगों का कहना है यहाँ एक लड़की की कब्र से खुशबू आती है, जबकि लड़की को कई साल पहले दफनाया गया जा चुका है। सिर्फ इतना ही नहीं, इस लड़की की लाश भी सड़ी गली नहीं बल्कि वैसी ही है जैसा उसे दफनाया गया था। कुछ साल पहले गाँव की 20 साल एक लड़की की मौत हो गई थी। उसे गांव के कब्रिस्तान में दफना दिया गया। एक दिन गांव में बहुत तेज बारिश आई। बारिश इतनी तेज थी कि सभी कब्रों से शव बाहर आ गए। गांव के लोग शवों को फिर से दफनाने गए तो सब हैरान रह गए। गांव वालों ने देखा कि कुछ माह पहले उन्होंने जिस लड़की के शव को दफनाया था वह शव वैसे का वैसा ही था, जबकि तने समय में शरीर कंकाल में तब्दील हो जाता है। इतना ही नहीं, लड़की के शव में से तेज खुशबू भी आ रही थी। गांव वालों ने लड़की के शव को फिर से दफना दिया, लेकिन आज भी उस लड़की की कब्र से खुशबू आती है। दोस्तों, आप बताइए कि इसके पीछे क्या कारण हो सकता है।